नमस्कार फ्रेंड मु सुरेश आपको स्वागत जनाऊँ मैं यूट्यूब चैनल सुरेश एम टेक्नोलोजी फ्रेंड देखो रेलवे तरफ निजुक्ति सुजोगटी रही जहाँकि योग्यता रही दशम आपड़ जब दशम क्लास टे पास होती आपन को पदवी रही एटार नो एग्जाम नो फीस रही कौन एग्जाम नहीं कौन फीस नहीं आप बिल्कुल फ्री में आवेदन करेंगे शेष तारीख जब देखा 31/12/2021 रही आपको डिसेम्बर 31 सुधा आवेदन करने पड़ो या चाहिए फ्रेंड आपण मैंने सब जिलार प्राप्ति आवेदन करेंगे फ्रेंड एपाई कौटी कौन पोस्टिंग रमी कौन सिलेक्शन प्रोसेस सब डिटेल्स जानवा चाहते ताले वीडियो को लास्ट जाए देखूँ जहाँफल आप सब डिटेल्स जानीपारे एवं फ्रेंड आपको किसी भी डाउट रमेंट करके जन पारे आउ गोटे रिक्वेस्ट फ्रेंड आप प्रथम तरफ आम चैनल टी आसते सब्सक्राइब कर पाखे आसते नोटिफिकेशन बेल को ऑल सिलेक्ट करूँ जहाँफल आगक ये जॉब रिलेटेड वीडियो नोटिफिकेशन आप सर्वप्रथम पाइपर चलते फ्रेंड डेर नक वीडियो को स्टार्ट करवा फ्रेंड देखो ऑर्गेनाइजेशन नेम जदि देखा ताले संबलपुर डिवीजन ईस्ट कोस्ट रेलवे तरफ रिक्रूटमेंट रही है नेक्स्ट देखो उ कैन अप्लाई या क्यों मैंने आवेदन करेंगे ऑल ओडिशा कैंडिडेट्स या आवेदन करेंगे सेपरी देखो जेंडर कथा देखा ताले बोथ मेल फीमेल या आवेदन करेंगे से फिर फर्स्ट नेम जदि देखा ताले नर्सरिंग सुपरटेंडेंट फार्मासिस्ट हॉस्पिटल अटेंडेंट एंड हाउस कीपिंग पोस्ट रही नेक्स्ट देखो फ्रेंड एप्लिकेशन मोड जदि देखा ताले ऑनलाइन बाय ईमेल आईडी आप ऑनलाइन द्वारा ईमेल साहाय्य आवेदन करेंगे सेपरी देखो एप्लिकेशन स्टार्ट डेट जदि देखा ताले ऑलरेडी स्टार्ट हो गलानी आउ फ्रेंड एप्लिकेशन लास्ट डेट रही 31 डिसेम्बर 2021 रही आपको 31 डिसेम्बर 2021 सुधा आवेदन करने को पड़ो सेपरी नेक्स्ट देखो एप्लिकेशन फी जदि देखा ताले नो फीस फॉर ऑल कैंडिडेट्स आपको जेकोसी कैटेगरी आपको कौन फीस देवाक पड़ोनी आप बिल्कुल फ्री में आवेदन करेंगे सेपरी नेक्स्ट देखो फ्रेंड एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल्स जदि देखा ताले नर्सिंग सुपरटेंडेंट रही 4 गोटी पोस्ट एटार क्वालिफिकेशन रही बीएस साइंस आप बीएस साइंस कर पोस्ट एलिजिबल रही एज लिमिट जदि देखा ताले 20 ରୁ 40 वर्ष रही आप 20 ରୁ 40 वर्ष रोचे पोस्ट एलिजिबल रही एटार सालारी रही आपको 44,900 टंका पर मंथ सालारी रही बहुत भल सालारी रही सेपरी नेक्स्ट देखो फार्मासिस्ट रही 2 गोटी पोस्ट एटार क्वालिफिकेशन रही 10th+2 साइंस आप देखो 10th+2 साइंस करेंगे आप पोस्ट एलिजिबल रही सेपरी देखो एटार एज लिमिट रही 20 ରୁ 35 वर्ष आप 20 ରୁ 35 वर्ष रोचे आप पोस्ट एलिजिबल रही सालारी जदि देखा ताले 29,200 टंका पर मंथ सालारी रही सेपरी नेक्स्ट देखो फ्रेंड थर्ड रही हॉस्पिटल अटेंडेंट 4 गोटी पोस्ट रही एटार क्वालिफिकेशन रही मैट्रिकुलेशन एंड वर्क एक्सपीरियंस फ्रेंड देखो आप 10th क्लास पास कर सहित आप वर्क एक्सपीरियंस अच्छे आप पोस्ट एलिजिबल रही सेपरी नेक्स्ट देखो एज लिमिट जदि देखा ताले 18 ରୁ 33 वर्ष रही आप 18 ରୁ 33 वर्ष रोचे आप पोस्ट एलिजिबल रही एटार सालारी रही 18,000 टंका पर मंथ सालारी रही सेपरी नेक्स्ट देखो फ्रेंड हाउस कीपिंग असिस्टेंट रही 4 गोटी पोस्ट एटार क्वालिफिकेशन रही मैट्रिकुलेशन फ्रेंड देखो आप 10th क्लास पास कर सहित आप वर्क एक्सपीरियंस अच्छे आप पोस्ट एलिजिबल रही एज लिमिट रही 18 ରୁ 33 वर्ष आप 18 ରୁ 33 वर्ष रोचे आप पोस्ट एलिजिबल रही एटार सालारी रही आपको 18,000 टंका पर मंथ सालारी रही सेपरी नेक्स्ट देखो सिलेक्शन प्रोसेस जदि देखा ताले वीडियो कॉन्फ्रेंस आप वीडियो कॉल द्वारा इंटरव्यू करा सेपरी देखो जॉब लोकेशन जदि देखा ताले संबलपुर डिवीजन किंतु या ऑल ओडिशा कैंडिडेट्स एलिजिबल रही सेपरी नेक्स्ट देखो ईमेल आईडी टी जानी रखु cmssvp@svp.railnet.gov.in आपको ये ईमेल आईडी रे डॉक्यूमेंट सेंड करबा पड़ो जहाँ फल आपण मैंने आवेदन करेंगे देखो आप जो मैंने आवेदन करने को चाहते प्रथम आप नोटिफिकेशन भलसे रीडिंग करूँ जहाँ फल आप सब डिटेल्स जानीपारे।